जय हिंद दोस्तों, वेलकम टू यूट्यूब माय चैनल। दोस्तों, आज हम साइंस का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। वो टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। आज देखते हैं कौन सा टॉपिक्स है साइंस में। आज का टॉपिक्स है हुंड का नियम। हुंड का नियम बहुत इंपॉर्टेंट है। हुंड का नियम होता क्या है? देखिए, किसी परमाणु के उपकक्षों के ऑर्बिटलों में जो इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं, पहले इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज भरे जाते हैं। क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन की भराई पूर्ण हो जाने के बाद ऑर्बिटल में एंटी क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। कहने का मतलब ये है कि माना कोई ये उपकक्ष है 2p5 है, माना कोई उपकक्ष 2p5 है। अब सभी को पता होगा p में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? 6। ऑर्बिटल कितने होते हैं? 3। जैसा कि मैं साइंस के नेक्स्ट पार्ट में पीछे बता चुका हूं कि p में 6 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, 3 ऑर्बिटल होते हैं। तो इसमें ऑर्बिटल कितने बनेंगे बेटा? इसमें ऑर्बिटल जो बनेगा 3 बनेंगे। प्रत्येक ऑर्बिटल में 2 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। यानी पहला इलेक्ट्रॉन यहाँ हुआ, क्योंकि p में कितने इलेक्ट्रॉन भरे गए हैं? 5 इलेक्ट्रॉन भरे गए हैं। दूसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ पे होगा, तीसरा इलेक्ट्रॉन तीसरे ऑर्बिटल में होगा। चौथा इलेक्ट्रॉन जब भरा जाएगा बेटा, तो पहले ऑर्बिटल में डाउनवर्ड भरा जाएगा, फिर दूसरे ऑर्बिटल में डाउनवर्ड भरा जाएगा और 5 ही इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो इस तरह ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन की भराई की जाती है। हुंड साहब ये कहते हैं किसी परमाणु के उपकक्षों में ऑर्बिटल की भराई जब की जाती है तो पहले क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन की भराई पूर्ण हो जाने के बाद ऑर्बिटल में एंटी क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। जैसे अगर आपको नेक्स्ट हम एग्जांपल लें, एग्जांपल नंबर सेकंड है, जैसे है 3p6 है। 3p6 है। अब 3p6 में हम इलेक्ट्रॉन को जब भरेंगे तो कैसे भरेंगे? ध्यान दीजिएगा। अब p का है तो कितने ऑर्बिटल बनेंगे? 3 बनेंगे। पहला इलेक्ट्रॉन यहाँ। अब आप यहाँ पे दूसरा इलेक्ट्रॉन अगर भर देंगे, इसी में पैरेलल भर देंगे तो गलत हो जाएगा। दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरे ऑर्बिटल में, तीसरा इलेक्ट्रॉन तीसरे ऑर्बिटल में, चौथा यहाँ, पांचवा यहाँ और छठवां यहाँ। ये हो गया हमारा पहले इलेक्ट्रॉन, ये हो गया हमारा दूसरा इलेक्ट्रॉन, ये हो गया हमारा तीसरा इलेक्ट्रॉन, ये हमारा चौथा इलेक्ट्रॉन और ये हमारा पांचवा इलेक्ट्रॉन, ये हमारा छठवां इलेक्ट्रॉन। टोटल जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं p में कितने होते हैं बेटा? 6 होते हैं। कितने होते हैं? 6 होते हैं। p का आकार डिंबल के तरह होता है। p का आकार डिंबल की तरह होता है। इस तरह ऑर्बिटल में भरे जाते हैं। एग्जांपल नंबर 3 हम देखते हैं। जैसे कोई मानव उपकक्ष है 3d7 है। अब सबको पता होगा d उपकक्ष है। d उपकक्ष का जो आकृतिक होती है डबल डिंबल होता है, डबल डमरू की आकृति का होता है। टोटल इलेक्ट्रॉन 10 भरते हैं, 5 ऑर्बिटल होते हैं। टोटल 10 इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, कम भर सकते हैं, बराबर भर सकते हैं, लेकिन ज्यादा हम नहीं भर सकते हैं। आइए देखते हैं, ये उपकक्ष 3d7 है। इसमें ऑर्बिटल जो बनेगा बेटा, वो ऑर्बिटल हमारे कितने बनेंगे? 5 ऑर्बिटल बनेंगे। 3, 4 और ये हमारा 5। अब इसमें 7 है। पहला इलेक्ट्रॉन, दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरे ऑर्बिटल में, तीसरा इलेक्ट्रॉन तीसरे ऑर्बिटल में, चौथा इलेक्ट्रॉन चौथे ऑर्बिटल में, पांचवा इलेक्ट्रॉन पांचवें ऑर्बिटल में, छठवां जो है फिर आ जाएंगे आप पहले ऑर्बिटल में और डाउनवर्ड की डायरेक्शन में। अब ये हमारा हो गया 7वां इलेक्ट्रॉन, साथ ही भरा जाएगा। तो हुंड के अनुसार भरने का सही क्रम इस तरह भरा जाता है। हुंड के नियम के अनुसार, क्वेश्चन एनटीपीसी रेलवे में पूछा गया है, हुंड के नियम के अनुसार ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉन का सही क्रम बताइए। हुंड नियम के अनुसार ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉन का सही क्रम बताइए। तो पहले हम क्लॉकवाइज डायरेक्शंस भरेंगे। जब तक सारे ऑर्बिटल की भराई क्लॉकवाइज में नहीं हो जाती है तब तक हम एंटी क्लॉकवाइज नहीं भरेंगे। जैसे एग्जांपल नंबर 4 हम देखते हैं, ध्यान दीजिएगा। एग्जांपल नंबर 4 में क्या है कि जैसे दिया है 2p दिया है 3 दिया है।
अब देखिए दोस्तों, ये उपकक्ष 2p का है। अब सबको पता है इसमें कितने ऑर्बिटल होंगे, 3 ऑर्बिटल होगा। अब इलेक्ट्रॉन भरने का जो सही क्रम है वो कैसा है? सही क्रम अगर देखा जाए तो पहला इलेक्ट्रॉन इसमें भरा जाएगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन इसमें भरा जाएगा और तीसरा इलेक्ट्रॉन इसमें भरा जाएगा। अगर बाय डिफॉल्ट आपने ऐसा भर दिया तो आपको 0 नंबर मिलेगा। इधर देखिए बेटा, सही मेथड नहीं है, पहला इलेक्ट्रॉन इसमें और दूसरा इसमें और तीसरा इसमें, तो ये रॉन्ग मेथड है। ये हुंड के अनुसार ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन भरने का सही क्रम नहीं है। सही क्रम तो हमारा ये है, सही क्रम तो हमारा ये है। अगर आपको नेक्स्ट हम एग्जांपल लेते हैं, ये हमारा 5वां अगर एग्जांपल हम देखते हैं, जैसे हमारा है बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे है 2s1। 2s1 सबको पता है, ये s में एक ऑर्बिटल होता है, अधिकतम 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं, 2 इलेक्ट्रॉन से ज्यादा नहीं हो सकते हैं। एक ऑर्बिटल में 2 इलेक्ट्रॉन से ज्यादा नहीं हो सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें एक ऑर्बिटल होगा, एक इलेक्ट्रॉन भरा गया है, यही क्लॉकवाइज है, तो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में भरा है। सही क्रम हमारा ये है। नेक्स्ट एग्जांपल हम देखते हैं, वो एग्जांपल नंबर 6 है। क्या है, जैसे एग्जांपल में हमने दे दिया 3d4 दे दिया। ये उपकक्ष 3d है। जब उपकक्ष d का है तो इलेक्ट्रॉन कितने भरे जाएंगे? इलेक्ट्रॉन 10 भर सकते हैं, लेकिन कम भर सकते हैं, बराबर भर सकते हैं, लेकिन ज्यादा नहीं भर सकते हैं। तो d का है तो यहाँ हम बनाएंगे क्या, 5 ऑर्बिटल बनाएंगे, 5 ऑर्बिटल बनाएंगे बेटा। पहला ऑर्बिटल, दूसरा ऑर्बिटल, तीसरा और चौथा और पांचवा। पहला इलेक्ट्रॉन यहाँ है, दूसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ है, तीसरा यहाँ है, चौथा यहाँ। ये तो सही क्रम है। हुंड के अनुसार क्रम सही व्यवस्थित करने का यही है। अगर आप ऐसे बना लेंगे, ऐसे अगर आप बनाएंगे, मान लीजिए ये डी का है, इसमें आपको मैंने बताया 5 है, 1 2 3 4 और 5। पहला इलेक्ट्रॉन यहाँ है और दूसरा इलेक्ट्रॉन हमारा यहाँ है। अब आप कहोगे कि तीसरा इलेक्ट्रॉन हम इसमें भर दें, फिर आप कहोगे चौथा इसमें भर दें, तो ये हमारा रॉन्ग मेथड है। सही मेथड ये है, हुंड नियम के अनुसार परमाणु के उपकक्षों के ऑर्बिटल में पहले क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन की भराई पूर्ण हो जाने के बाद ऑर्बिटल में एंटी क्लॉकवाइज इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको 6 एग्जांपल देके आपको प्रूव किया कि हुंड का नियम क्या है। दोस्तों, मेरा एक YouTube चैनल है जिसका नाम है रेलवे एग्जामपुर अड्डा। इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के ग्रुप में इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। दोस्तों, ऐसे ही हमारा सपोर्ट बनाए रखें। आने वाले समय में ग्रुप डी एनटीपीसी एग्जाम में 100 में 100% मैं आपको सफल बनाऊंगा। जय हिंद, जय भारत।